तो सही दिख रहा है सो शक्कर ते बेसन गिन के ना शक्कर ते बेसन हाँ वो मैं तो अपने से ना आएंगे थोड़ी वक्त पीछे बनाई दिया जख्म बावा खड़ी अंदर जख्म थे यहाँ गंदगी खून मून लगे ना पहले पाती खून उड़ाने वो वाला स्प्रे जो सटी है